थैंक यू कौन बोल रहा भाई? अरे आधे अधूरे किधर जा रहे हैं? मैम यहाँ पे राइट में 10 सेकेंड। Therefore, it makes for a very interesting story.
The last show that we had in this genre, which is the fantasy genre, was Brother Rakshas. It did incredibly well for us. So this is the next show that we'll be attempting in this genre. What you'll be also seeing for the first time in this show, I mean, you've seen witches in a lot of shows which are on Indian television today. But we will bring for the first time on Indian television the concept of something we call, it's not what we call, I think there's a set in Rajasthan that calls it that as well. It's called Bhura Magic. Bhura Magic is basically a form of black magic that can be performed if you are standing on sand. So it creates really larger than life illusions with sand. It's not that we're, propagating superstition or anything like that. It's just that this backdrop lends itself to larger than life imagery that makes the show look really, really very grand. This is our attempt at ZTV to strengthen our pre-prime. The last time I was here as business head, I think most of you were here, which was when we were launching Gurdan and Rapta. And the promise was that ZTV, after our strong 9 to 10:30 p.m., would strengthen its pre-prime time. So Gurdan and Rapta launched between 8 and 9. They're doing incredibly well for us. To strengthen our pre-prime even further, we are now bringing you Manmohini, which I have great hopes from. For this show, we'd like to thank Pratik, this is LSV Films, we've partnered with Pratik for this project. He's the youngest producer I've ever dealt with, but that kind of enthusiasm I rarely see. Thank you so much, Pratik. I'd like to thank all the cast and crew, special mention to Ankit, Garima and Raina, and the rest of you that all are here. Thank you so much. I'd also like to thank my fiction head, Yuvraj. I couldn't do anything without this man. Thank you, Yuvraj, for everything. Thank you, Asta. She's my executive producer on this show. And with that, I leave you to watch the new promos that we made for this show. Thank you very much. And the team that has entrusted us with this show. This show is very special for all of us because with this show, we are attempting to do something that has never been seen on television. Mohini ek horror story nahi hai. Mohini dar nahi hai. Mohini pyar hai. Pyar do auraton ka. Ek aurat jo 500 saalon se apne pyar ke lautne ka intezar kar rahi hai. Aur dusri aurat jiski aankhon mein umeed hai. Ek sunehre bhavishya ka. Par farak sirf itna hai ki jahan Mohini ke pyar mein swarth hai, wahin Siya ke pyar mein samarpan hai. एक के प्यार में बलिदान है, दूसरे के प्यार में जबरदस्ती है। प्यार के लिए प्यार की इस लड़ाई में आखिर कौन जीतेगा, वही मनमोहन की वजह से हो रहा है। इस शो के बारे में अगर हम बात करें तो कुछ ऐसी चीजें हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं जो अभी तक ना इंडियन टेलीविजन पे हुई है, ना बॉलीवुड में फिल्म में हुई है, ना ही हॉलीवुड में हुई है, एज पर माई नॉलेज एटलीस्ट। भूरा जादू, भूरा जादू इज समथिंग जो कि कभी हमने देखा नहीं है। इसके बारे में मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ था बिकॉज आई हेयर फ्रॉम राजस्थान। तो भूरा जादू की कहानियाँ बहुत ही खूबसूरत होती हैं और एक समय पर वो आपको बहुत ज़्यादा डरा भी सकती हैं, क्योंकि भूरा जादू एक ऐसी ताकत है जो रेगिस्तान में शायद भगवान से भी बड़ी है। इसका आपको मेंशन मिलेगा ग्रंथों में, लोक कहानियों में, माइथोलॉजी में। और इस आर्ट को, इस मैजिक को परफॉर्म करने वाली जो औरतें होती हैं उन्हें कहा जाता है घाघरा पल्टन। घाघरा पल्टन वो औरतें होती हैं जो जब बाटा में शादी होती थी, आटा साठा जिसे राजस्थानी में कहा जाता है, जब आटा साठा में शादी होती थी तो रानी के साथ में जो उनके तीन खास लोग जाते थे, एक होते थे किन्नर जो कि रक्षक होते थे, एक होती थी बचपन की सहेली जो कि सखी होती थी, और तीसरा होती थी घाघरा पल्टन। घाघरा पल्टन वो औरतें थी जो औरतों के लिए परफॉर्म करती थी। दे वर नॉट द डांसर्स, दे वर दे यूज टू नॉट परफॉर्म फॉर द किंग्स बट दे यूज टू परफॉर्म फॉर द विमेन, एंड इन्हीं से जन्मा था घूमर नृत्य। पर एक बहुत ही अनोखा एस्पेक्ट था इनके बारे में जो बहुत जगह पे लिखा जा चुका है बट उससे जुड़े फैक्ट्स बहुत कम लोग जानते हैं। वो एस्पेक्ट था घाघरे के अंदर हथियारों का लेन देन। कई बार हथियार एक जगह से दूसरी जगह उन घाघरों के द्वारा किए जाते थे, कई बार बच्चे इधर से उधर भेजे जाते थे, और यहाँ तक कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट था इनके पूरे कल्ट का जो कि था भूरा जादू। तो उसी कहानी को दिखाने की कोशिश हम जी टीवी के माध्यम से कर रहे हैं। एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ है कि विचक्राफ्ट जैसी चीज़ों को हम बढ़ावा नहीं दे रहे हैं बट प्यार को दिखा रहे हैं, और प्यार को दिखाने के लिए बाकी जितनी भी चीज़ें हैं दैट इज जस्ट द मेन्यू। इन वेरी सिंपल वर्ड्स इज द स्टोरी ऑफ लव वर्सेज लव, वेयर अ वाइफ इज ट्राइंग टू प्रोटेक्ट अ हस्बैंड फ्रॉम एन ईविल फोर्स।
and not to quote it evil force from another lover. 500 किसका प्यार ज्यादा बड़ा है, 500 सालों का इंतजार या सिया जो कि आज राम के साथ में खत्म हो गया. विद दैट नोट आई विल टेक यू. थैंक यू. थैंक्स टू ऑल गाइस. वी नीड अ बिगर राउंड ऑफ अप्लॉज. सुपर एक्साइटिंग शो कमिंग अप वेरी क्लियरली. आई लाइक टू कॉल बैक ऑन स्टेज अपर्णा मैम एंड प्रतीक. प्लीज विल नाउ थ्रो द हाउस ओपन फॉर क्यू एंड ए. लेट्स प्लीज हैव द चेयर्स अप. आई विल कैच योर ब्रेथ्स. Congratulations, ZTV team. Very interesting theme. Usually, people really love this kind of concept. I would like to ask producer, is there any inspiration behind this story? See, actually, inspiration की अगर बात करेंगे तो बचपन से मुझे कुछ जैसे जो बचपन में मैंने कहानियाँ सुनी थी उनमें एक कहानी खागरा पलटन से जुड़ी थी. सो द क्रेडिट फॉर दिस स्टोरी गोज टू माय मदर. दिस इज सुमन शर्मा. ओके, बिकॉज दिस वाज वन स्टोरी दैट वन शी नरेटेड ऑफ अ गर्ल हु वांटेड टू गेट हर लवर. इट वाज बेसिकली अ माइथोलॉजिकल स्टोरी बट ड्राइविंग द इंस्पिरेशन फ्रॉम दैट एंड डूइंग अ बिट ऑफ रिसर्च इन दिस काइंड ऑफ सब्जेक्ट वी क्रिएटेड मनोज. थैंक यू. Before we proceed, I'd like to quickly call up Vandana ma'am. If you could please join the Q&A session, there's a request coming. वो पता नहीं कहाँ लगाया, अभी नहीं आ रहा है उसमें. दो क्वेश्चन ठीक है झेल लो भाई. एनी मोर क्वेश्चंस? या हम इसे 500 साल पुराना कल्चर एक्सपेक्ट करेंगे. References to culture तो होंगे, जैसे प्रतीक ने अभी बताया. To explain, we will get aspects of the घाघरा पलटन और वो सब आ ही जाएगा. Because हमारी जो antagonist है, she is 500 years old. तो why she continues? How did she even meet Ram in the show? It has its roots from 500 years ago. तो references to those प्राचीन things will be there, sir. And संगीत को कितना महत्व दिया? बहुत ज़्यादा. इन फैक्ट दैट बिकॉज इट्स फ्रॉम राजस्थान, आई पर्सनली लव द म्यूजिक आउट ऑफ राजस्थान. वी हैव यूज्ड म्यूजिक वेरी इंटरेस्टिंगली. इन फैक्ट इफ यू सी बोथ आर इन फैक्ट आर फर्स्ट प्रोमो विच वी शोड सेकंड ईयर स्ट्रेंजली. म्यूजिक इज अ वेरी वेरी इंटीग्रल एस्पेक्ट टू द शो. प्रतीक डियर जी, इस सीरियल के तहत दो नए शब्द आए, भूरा जादू एंड घाघरा पलटन. आम दर्शक इनसे वाकिफ नहीं है, तो उनसे परिचित करने के लिए हम क्या स्पेशल प्रयास कर रहे हैं? रेत पे पनपता है और जिसकी शक्ति रेत पर होती है वो भूरा जादू होता है. इसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है जो कि रेगिस्तान की देन होती है, जैसे केर सांगरी. केर सांगरी इस जादू का काट होता है. नमक, नमक इस जादू को रोक सकता है. अगर भेड़ों का झुंड घाघरा पलटन वाली चुड़ैल के आसपास आ जाए तो वो उसे क्रॉस नहीं कर सकती है. इस तरह की बहुत सारी चीज़ें इसमें हमने यूज़ किया है. जैसे रावण हत्था एक राजस्थानी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, उसका असर घाघरा पलटन वाली चुड़ैल पे वही होता है जो बीन का नागिन के ऊपर होता है. सो इस तरह की बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें रिसर्च करके हम लोग कहानी के अंदर यूज़ करने वाले हैं. घाघरा पलटन, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था सर, बेसिकली वो औरतें जो राजा रानियों की रानी की सुरक्षा के लिए उनके साथ जाती थी, उनकी जो सहेली होती थी, ये उनसे जुड़ा एक कल्ट होता था. उसी को किस तरह से इस कहानी में हमने यूज़ किया है वो मनमोहिनी की कहानी है. हाय, दिस साइड, आई डोंट नो इट्स वर्क. हेलो, सो माय क्वेश्चन इज फॉर प्रतीक. यू हैव ऑलरेडी डन अ शो एक दीवाना था व्हिच वाज अ हॉरर जॉनर एंड दिस इज अगेन अ हॉरर. So why didn't you think of doing a experimenting with different genre? And also, how does it feel because you're given the title of King of Horror now? So how does it feel? So, thank you so much for that question. First of all, honestly, our industry is very gender biased. There's only one queen that I look up to. That is Ekta Kapoor. The other queen is sitting here. Rest, all of us are trying to just do our little bit contribution that we want to do. Coming to the fact that being called as the king of horror, I seriously don't want to be categorized in one of the categories because I think
being a creative person, that is a limitation to be addressed to one genre. We are coming up with other shows that are more family drama based, and there are other things. But keeping it specific to Manmohini, I would just say that, again, it's not a horror story, it's a love story. And the credit of doing this show goes to Aparna ma'am, Yuvraj sir, Aastha. Primarily, I went to them with a very simple gharelu kahani, and they said that hame kuch masala do. So Kriti was the person who I was dealing in the beginning. And they had asked me ki hame kuch aisa do jo ki abhi tak TV pe hua na ho. So then the idea of doing Manmohini and then the whole process of creating the story started. Thank you. Thank you so much. मेरा क्वेश्चन रायनाज मैम के लिए है। यस सर। इश्कबाज की श्वेतलाना और अब मनमोहनी की मोहनी करेक्टर में बहुत फर्क है जी। तो जो चैलेंज आपने एक्सेप्ट किया है कैसा लगता है, इस चैलेंज पे कितना खारा उतर पाएंगे आप? मैं आशा यही करती हूँ कि मैं इसमें जो भी करूं अच्छे से करूं, एंड प्रतीक सर हैज़ रियली हेल्प मी, माय डायरेक्टर सर हैज़ रियली हेल्प मी टू पोर्ट्रे दिस कैरेक्टर टू माय बेस्ट. और एज एन एक्टर आई लाइक टेकिंग चैलेंजेस. तो मनमोहिनी व्हेन इट केम टू मी, मुझे नहीं पता था कि इसमें राजस्थानी टोन होगा. सो व्हेन ही सेड दैट देयर इज अ राजस्थानी टोन इन इट, आई सेड आई डिडंट थिंक अबाउट मच, आई सेड आई विल जस्ट डू इट. And he said, just come to the set and we will take care of everything. And they have literally taken care of everything, from the look to how I'm saying my dialogues. And they're really helping me to portray this character to my best. And I'm really happy being the part of Manmohini and playing Mohini character. इस शो के माध्यम से ऑडियंस को क्या मैसेज देना चाहती है? मैसेज तो फिलहाल यही है कि कल हमारा शो टेलीकास्ट हो रहा है, और जितना प्यार उन्होंने मुझे एज अ श्वेतलाना दिया है, मुझे मोहिनी मोहिनी के लिए भी प्यार दें. और कल हमारा शो 7:30 को आ रहा है, और शो देखें. यही मैसेज है. हाय वंदना मैम, सना हियर फ्रॉम इंडियन एक्सप्रेस. वी वर कम्प्लीटली अमेज्ड बाय द नरेशन दैट यू गेव. बीइंग अ गुजराती, योर राजस्थानी एक्सेंट वाज कम्प्लीटली एट पॉइंट. सो टेल मी, हाउ डिफिकल्ट डज इट गेट फॉर यू टू टेक अप न्यू चैलेंजेस लाइक दिस, बिकॉज यू हैव डन गुजराती कैरेक्टर्स. But something like this, tell us your journey to this character. इसकी अगर बात करें आज के नरेशन की, तो आपको एक घंटे पहले आना चाहिए था और मुझे देखना चाहिए था. और मैं अनुज जी को जिस तरह से, और हमारे आर्टिस्ट, ब्रिलियंट आर्टिस्ट, जो उनको मैं जिस तरह से परेशान कर रही थी, तो उन्होंने तो मुझे बोला कि बच्चन साहब भी इतना रिहर्सल नहीं करते, मैम आप कितना मुझे करवा रहे हो. बट येस, जैसा आपने कहा, आज तक काफ़ी सारे मैंने गुजराती कैरेक्टर्स प्ले किए हैं, लेकिन जब प्रतीक ने मुझे कहा कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आपके लिए है, तो एक तो आई बिलीव इन हिम 100%, क्योंकि मैंने पहले भी काम किया इनके साथ, और बहुत ही खूबसूरत उन्होंने मुझे कैरेक्टर दिया है जो मैंने कभी किया नहीं था. तो जब इसकी बात हुई तो मैं सचमुच में डर गई थी. जोक्स अपार्ट, मैंने एक दिन पहले ये भी सोचा था कि मैं प्रतीक से बोलूं कि मुझे, आई डोंट थिंक मैं कर पाऊंगी ये, क्योंकि राजस्थानी बोलना बहुत डिफ़िकल्ट है. मैंने आज तक कभी किया नहीं था, प्रैक्टिस भी कितनी करूंगी, अल्टीमेटली टेक के वक्त इतना फंबल करूंगी कि बाकी के आर्टिस्ट भगा देंगे मुझे, तो ये सोचा था. लेकिन लाइक रायना सेड कि बहुत सब ने कम्फर्टेबल किया हमको, बहुत ही ज़्यादा. आई मीन माई डायरेक्टर प्रतीक, वंडरफुल गाय, मतलब इतना एट ईज, मैंने आज तक किसी डायरेक्टर को नहीं देखा जो इतना लोगों को कंफर्ट. प्रतीक प्लीज एक बार शक्ल दिखा दो. एंड फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, इट इज रिटन सो ब्यूटिफुली कि अगर ना चाहते हुए भी कोई ये करेगा कि नहीं मेहनत तो करनी है, इतना बढ़िया लिखा हुआ है. सो बहुत मेहनत की है, सचमुच बहुत मेहनत की है, और वो मुझे लगता है वो दिखेगी भी आपको, एंड आपको पसंद भी आएगी. गरिमा, माई क्वेश्चन इज फॉर यू. या सो दिस इज योर डेब्यू शो, सो हाउ चैलेंजिंग वॉज इट फॉर यू? ऑलराइट, सिया'स कैरेक्टर इज समथिंग विच इज लाइक रियली मच रिजेम्बलिंग टू माई ओन कैरेक्टर.
So I won't say that it was challenging because मैंने वो ही पोर्ट्रे किया सिया में, मैंने वो ही डाला जो मैं खुद हूँ. हम दोनों में बहुत रिजेंबलेंस है. वो एक इंडिपेंडेंट वुमेन की तरह, शी इज़ कमिंग इन फ्रंट ऑफ द वर्ल्ड, शी इज़ वेरी रिस्पॉन्सिबल और फैमिली यूनिटी में बहुत बिलीव करती हैं. चैलेंजिंग एज एन एक्टर यू कैन से कि हाँ, लेकिन कैरेक्टर को स्क्रीन पे लाने के लिए और उस पर जो मुझसे मेहनत कराई गई है, ऑफकोर्स डायरेक्टर सर ने बहुत ही हेल्प किया. प्रतीक प्रोड्यूसर, ही वॉज ऑल्सो वेरी मच हेल्पफुल टू मी बिकॉज एट द एंड, फर्स्ट ऑफ ऑल ही मेड इट टू अ फैमिली बिकॉज वो मुझे बिल्कुल नर्वस नहीं करना चाहते थे. ऑफकोर्स इट्स माई डेब्यू एंड बाकी जो मेरा हार्डवर्क था, I did it and I think आपको स्क्रीन पे वो दिखेगा. थैंक यू. Where's the mic, guys? Quickly pass it to the ma'am over there. मेरा सवाल प्रोड्यूसर से है. जैसा कि आपका पहला शो हमने देखा है, बहुत डिफरेंट था. एक छोटे से बच्चे पर आपने उस तरह से कुछ दिखाया. इस आपके कॉन्सेप्ट की बात करें तो इस तरह की चीज़, अगर हम फिल्मों की भी बात करें तो हमने राज देखा है, उसके बाद जितने भी टीवी में जो शोज आए उसमें यूजुअली ये होता है कि जो वाइफ है वो छीन कर ले आती है जो भी है, चुड़ैल है या जो भी है, उनके उससे अपने हस्बैंड को छुड़ा कर लाती है. इस फिल्म, इस सीरियल की अगर हम बात करें तो इसमें क्या कुछ डिफरेंट कहानी दिखाई देगी, जैसा कि आपका रिकॉर्ड रहा है पहला. थैंक यू सो मच फॉर दैट कॉम्प्लीमेंट बिकॉज एज क्रिएटिव पीपल वी ट्राई टू क्रिएट समथिंग डिफरेंट. हर बार कुछ अलग करने की कोशिश करते हैं और जैसा कि मैंने बताया था, ये कहानी लड़ाई की नहीं है, इंतज़ार की है, 500 सालों का इंतज़ार. एक छोटा सा सीन बताऊँगा मैं आपको जो हमारी कहानी में बहुत आगे आएगा. जब पहली बार मोहिनी और सिया आमने सामने आते हैं तो मोहिनी सिया मोहिनी से पूछती है कि मेरे पति हैं वो, तुम उन्हें मुझसे कैसे छीन के लेके जा सकती हो, तुम उन्हें मुझसे कैसे दूर कर सकती हो. उनके लिए करवा चौथ किया है मैंने, उनके लिए हर चीज़ की है. एंड उस टाइम मोहिनी का जवाब ये होता है कि 500 सालों से करवा चौथ तो मैं भी कर रही हूँ ना उनके इंतज़ार में, तो आखिर किसका प्यार सच्चा है. मोहिनी भी राम के लिए, राम को खरौंच तक नहीं आने देगी वो, राम को चोट तक नहीं पहुँचने देगी. ये डिफरेंस है हमारी कहानी में. सिया भी राम के साथ में कुछ बुरा नहीं होने देगी. सो दो औरतें जो एक आदमी से इस हद तक प्यार करती हैं, एक तो अपना अस्तित्व 500 साल पहले मिटा चुकी है, रेत में मिल चुकी है, और दूसरी है जो कि आज खड़ी है राम की रक्षा के लिए. क्योंकि कुछ भी हो, राम आज का लड़का है, उसको एक 500 साल पुरानी औरत के साथ जाने देना सही है गलत है, यही हमारे कुछ क्वेश्चंस होंगे जो हम ऑडियंस के दिमाग में जगाना चाहेंगे. प्यार गलत नहीं है, ना सिया का प्यार गलत है ना मोहिनी का प्यार गलत है. अंकित, आपके लिए. जी सर. ये जनर का काम ये पहले दफे कर रहे हैं आप, तो कैसे लग रहे हैं और ये रोल करने के लिए कितना आप प्रिपरेशन दिए ये इस बारे में? राम एक बहुत ही रॉयल किस्म का आदमी है, लंदन से पढ़ के आया है. तो द डिफरेंट थिंग, जो एक अलग चीज़ है इसमें, कि मुझे एक कैरेक्टर के अंदर दो कैरेक्टर प्ले करने के लिए मिल रहे हैं. एक तो राम जो आज की जनरेशन का है, लंदन से पढ़ के आया है, बिजनेसमैन है, और एक 500 साल पुराना राणा साहब. तो इन दोनों में काफ़ी डिफरेंस है और बहुत सिमिलैरिटीज़ भी हैं. तो एक बहुत ही बारीक सी लाइन है जिसका ध्यान रखना पड़ता है. और उसके अलावा मेहनत में ये बोलूँगा कि अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके रखना पड़ता है. आई कैन नॉट जस्ट लेट देम फ्लो आउट, मैं बर्स्ट आउट नहीं कर सकता हूँ. अगर मैं बहुत खुश भी हूँ तो मैं दिखा नहीं सकता हूँ कि वाह मैं बहुत खुश हूँ या फिर मैं बहुत दुखी हूँ, लेकिन वो दिखना भी चाहिए. सो दैट्स द टफ पार्ट अबाउट इट. बाकी उसके अलावा जिस तरह की मेहनत की गई है कैरेक्टर के ऊपर इन द राइटिंग, इन द क्रिएटिव प्रोसेस, तो हर तरह से मुझे शुरू से इस तरह से ग्रूम किया गया है इस शो के लिए कि मैं कम्प्लीटली इसके अंदर फिट हो पाऊँ. सो आई एम वर्किंग ऑन इट. थैंक यू. डू वी हैव एनी अदर क्वेश्चंस गाइस? द पीपल ऑन स्टेज विल बी अवेलेबल इवन आफ्टर वी कॉल दिस ऑफ बिकॉज वी गोना डू राउंड टेबल इंटरेक्शंस विद ऑल ऑफ देम. सो इफ एवरीबडी इज डन इन द ओपन फोरम, वी नाउ मूव द फोटो ऑफ. सो आई रिक्वेस्ट द फोटोग्राफर्स, आप आगे आइए. I request everybody on stage to please step forward in a
सिंह आपकी न्यूज़ सुनकर क्या कुछ कहना चाहते हैं आज लॉन्च के बाद? लॉन्च के बारे में सबसे पहले तो आई एम ओवरवेल्म्ड, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और एक्साइटमेंट लेवल बहुत ही अलग है हमारा। जिस तरह से कल आज सुबह हम लोग 8 बजे शूट करके आए थे, हमारी नाइट शिफ्ट थी, उसके बाद ये डर था कि अब थकान ना हो या फिर थके हुए ना हो इवेंट पे आने से पहले, बट जैसे जैसे यहाँ पर पहुँचते गए एक्साइटमेंट लेवल तो ज़्यादा था कि वी आर ऑल वेरी वेरी हैप्पी अबाउट इट। और जिस तरह से इवेंट हुआ है, जिस तरह से पूरा शो हुआ है, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। सो गरिमा, आप क्या कहना चाहेंगे? मैं जरा भेजो इसमें एकदम ही नया स्टेप आपको समझ में आ जाता है कोई भी स्टोरी पढ़ के कि उसका लाइफ कितना लॉन्ग रहेगा या शॉर्ट रहेगा जैसा भी। सो आई रियली लाइक द स्टोरी एंड जिस तरह से मुझे सिया का कैरेक्टर ब्रीफ किया, मैं बहुत रिलेट कर पाई थी अपने आप से और उसकी वजह से मुझे बहुत अच्छा लगा। सो अंकित, अगर बात की जाए तो आप सुपर नेचुरल पावर्स में बिलीव करते हैं ब्लैक मैजिक? मैं सुपर नेचुरल पावर्स में बिलीव करता हूँ और एक एग्जांपल के तौर पर बोलूँगा, जैसे हम बचपन से हमें बुक्स पढ़ाई जाती हैं, भले ही वो रिलीजियस बुक्स हो या फिर स्टोरीज हो, अगर हम हनुमान जी के बारे में पढ़ते हैं तो हम राक्षसों के बारे में भी पढ़ते हैं, वो तो एंटिटीज एग्जिस्ट। उसी तरह से छोटे छोटे किस्से सुनने को मिलते हैं अपने शहर में या लोगों से, जितने लोगों से आप मिलो, किसी ना किसी ने कुछ ना कुछ कभी तो फील किया हो। तो अगर आप 1000 स्टोरी सुनते हो तो उसमें से 1 या 2 पसंद कुछ को सच्चाई होगी। सो आई बिलीव इन दैट। सो वेयर आर यू? So every morning when I wake up, I always start my day with Hanuman Chalisa and I do believe in all these things. जैसे एक coin की दो sides होती हैं, so what I think is if positive is existing, negative also does exist. So गरिमा, कोई pressure भी है ये आपका daily life? So कोई pressure नहीं आता? देखिए, मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में कोई कम pressure लेते नहीं किया है। I feel it जितना normally वो काम हो सके उतना बेहतरीन काम निकलेगा, तो मैं इस चीज़ में मैडम क्योंकि आपका डेब्यू है तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि लाइक टीवी एंड बॉलीवुड इंडिया में जितने भी फीमेल एक्टर हैं, किन से आप बहुत ही इंस्पायर्ड हैं? आप किन की ज़्यादा फिल्में देखते हैं, किन की ज़्यादा टीवी शो देखते हैं, अगर ऐसा कुछ बता सकते हैं? अब मुझे एक्चुअली शुरू करना पड़ेगा ये सब, ओके, बिकॉज मैंने जैसे आपको बताया काफ़ी अर्ली स्टेप इन लाइफ, तो अब मैं आई विल स्टार्ट लुकिंग अप टू ग्रेट एक्टर्स। शाहरुख खान, I really love him and his overacting of course. And female? Female. मुझे इला अरुण बहुत ही इंप्रेसिव लगती है। She's a funny girl. So lastly, any message for your fans? ये जो होने भी वाले हैं। उनकी blessings हमारे साथ हैं and I really wish कि if people are looking up to us, हम उन्हें अच्छा ही मैसेज दें और फाइनल मैसेज ये है कि हमारा शो 27 नवंबर से शाम को 7:30 बजे जी टी वी पर आने वाला है। प्लीज़ प्लीज़ बहुत सारा प्यार दीजिए, वॉच द शो एवरी डे। आपके फीडबैक बहुत मैटर करते हैं, हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं शो पर, सब लोगों ने पूरा प्यार से बहुत किया। आप लोग भी प्लीज़ जितने एक्साइटेड हमें, आप लोग भी उतने एक्साइटेड रहिए। प्लीज़ वॉच द शो। थैंक यू सो मच।